अजीब है ना, सूरज की रोशनी देखते ही छींक आना। क्या आपके साथ भी ऐसा होता है? अरे कहना क्या चाहते हो? असल बात ये है कि ये कोई जुकाम या एलर्जी नहीं, ये तो एक जेनेटिक सुपर पावर है। जी हाँ, हमारे दिमाग में नर्व्स का जाल बना होता है। आँख की नर्व रोशनी पकड़ती है और नाक की नर्व छींक को कंट्रोल करती है। जब आप अचानक तेज रोशनी में सूरज को देखते हैं तो आँख का सिग्नल छींक वाली नर्व तक पहुंच जाता है और दिमाग समझता है कि नाक में गुदगुदी हो रही है, फिर छींक आ जाती है। इस साइंसी मज़र को फोटिक स्नीज रिफ्लेक्स कहते हैं। दुनिया के सिर्फ 25% लोगों के पास ये सलाहियत है। तो फिर आप भी चेक करें, सूरज देखकर छींक आती है या नहीं, कमेंट में बताएं। और अपनी इस सुपर पावर को दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।